बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ चिकन शैशलिक। चिकन शैशलिक के लिए जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए उसके लिए हमारे पास है हाफ़ केजी चिकन बोनलेस क्यूब्स में कटा हुआ है। उसके साथ हमारे पास वेजिटेबल्स हैं, शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर। टमाटर का हमने गोदा निकाल लिया है और जो गोदा निकाला है उसको हमने पेस्ट बना के ब्लेंडर में अपने पास रख लिया है। उसके साथ है हमारे पास लहसुन, गार्लिक 2 टेबलस्पून, शुगर है 4 टेबलस्पून, कुटी हुई काली मिर्च, लाल मिर्च और साल्ट है हमारे पास 1-1 चम्मच, नमक आधा चम्मच है। उसके साथ ही चिकन स्टॉक है हमारे पास, मुर्ग की यखनी है, वो हम ग्रेवी के लिए यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम अपना चिकन मैरिनेट करेंगे। मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए विनीगर, सिरका 1 से 2 टेबलस्पून, सोया सॉस चाहिए हमें 2 टेबलस्पून, 2 हम बाद में ऐड करेंगे, और 2 टेबलस्पून चिली सॉस है, 1 हम मैरिनेशन के लिए यूज़ करेंगे और 1 सालन में यूज़ करेंगे। कॉर्नफ्लोर है हमारे पास ग्रेवी को थिक करने के लिए, ये सबसे एंड में यूज़ करेंगे। और टमाटो केचप 4 से 5 चम्मच हम ग्रेवी के लिए यूज़ करेंगे। जी, तो सबसे पहले हम अपना चिकन मैरिनेट करेंगे। उसको मैरिनेट करने के लिए हम उसमें 1 टेबलस्पून गार्लिक ऐड करेंगे। हमारे पास काली मिर्च है 1 चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च है और आधा चम्मच हमारे पास नमक है। ये सब हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके साथ है हमारे पास शुगर में हम 1.5 टेबलस्पून यूज़ करेंगे, बाकी सालन में यूज़ करेंगे। जी, इसके बाद हम सिरका ऐड करेंगे तकरीबन 1 टेबलस्पून, 1 टेबलस्पून सोया सॉस यूज़ करेंगे और हाफ़ टेबलस्पून चिली सॉस यूज़ करेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम मैरिनेट करने के लिए चिकन को तकरीबन हाफ़ एन आवर यानी आधा घंटा हम फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए, ये मिक्स हो गए हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स। अब हम इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। एक कढ़ाई ली है हमने, उसमें ऑयल डाला है 4 to 5 टेबलस्पून यानी 4 से 5 चम्मच। उसको गर्म होने के बाद हम उसमें बाकी का जो हमारा गार्लिक बचा था, लहसुन, हम वो फ्राई करेंगे। इसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे बल्कि जस्ट सौते करेंगे। आधा घंटा हो गया है, हमारा चिकन मैरिनेट हो गया है। अब हम अपना बाकी प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। जी, अब हम अपना चिकन इसमें ऐड कर देंगे। इसको फ्राई कर लेंगे। हमारा चिकन फ्राई हो गया है। अब हम फ्लेम स्लो कर देंगे और हल्की आंच पर इसका जो ढक्कन है कढ़ाई का वो बंद कर देंगे ताकि हमारा चिकन टेंडर हो जाए, नरम हो जाए और उसका पानी ड्राई हो जाए। चिकन का पानी ड्राई हो गया है। अब हम इसको निकाल के अपने पास रख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन हमने निकाल के अपने पास साइड पे रख लिया है। अब हम इसके अंदर अपनी वेजिटेबल्स, टमाटोज़, शिमला मिर्च है, ऑनियंस हैं, अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। इनको ज़्यादा फ्राई नहीं करना हमने, बस जल्दी से फ्राई करके हम इनको भी निकाल के अपने पास रख लेंगे और शैशलिक रेडी होने के बाद बिल्कुल एंड में इनको दोबारा ऐड कर देंगे। सब्जियों को तकरीबन 2 मिनट फ्राई करने के बाद हम निकाल लेंगे। अगर हम इनको ज़्यादा फ्राई करेंगे तो इनकी शक्ल ख़राब हो जाएगी, ये गल जाएंगी और फिर इनका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा, इसलिए हम इनको अब निकाल लेते हैं, डिश आउट कर लेते हैं। वेजिटेबल्स और चिकन फ्राई करने के बाद उसी ऑयल में हम टमाटो पेस्ट भी फ्राई कर लेते हैं।
टमाटो पेस्ट जो हमने ऐड किया था ऑयल में, उसका हमने देखना है कि पानी ड्राई हो जाए। पानी उसका ड्राई हो गया है। अब हम इसके अंदर 3 से 4 चम्मच टमाटो केचप ऐड करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी इसका ड्राई हो गया है केचप और सॉस का। अब हम इसके अंदर 1 टेबलस्पून विनेगर ऐड करेंगे, 1 टेबलस्पून सोया सॉस ऐड करेंगे, 1 टेबलस्पून चिली सॉस ऐड करेंगे। आप ये सारी सॉसेज अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके साथ ही हम ऐड करेंगे शुगर। शुगर भी आप 1 से 1.5 स्पून ऐड कर दें। साथ में काली मिर्च हम ऐड करेंगे 1/2 टेबल स्पून, या आप अपने टेस्ट के लिहाज से डाल दें। उसके साथ हम डालेंगे क्रश की हुई लाल मिर्च। देखें, आपने कुटी हुई लाल मिर्च इसमें यूज़ करनी है। पिसी हुई लाल मिर्च का टेस्ट इसमें बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। ये हमने ऐड की 1/2 टेबल स्पून। साल्ट भी आप अपनी चॉइस से ऐड कर सकते हैं। मैंने 1/2 टीस्पून यूज़ किया है क्योंकि पहले भी हमने डाला था। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और तब तक हम हिलाते रहेंगे जब तक इसका सारा ऑयल जो है वो सेपरेट ना हो जाए। देखें, ऑयल इसका तेल जो है वो अलग हो रहा है। देखें, इसका ऑयल सेपरेट हो गया है, अलग हो गया है सॉसेज से। अब हम इसके अंदर चिकन स्टॉक, मुर्गी की यखनी या सादा पानी आप यूज़ कर सकते हैं, वो 1 कप इसमें ऐड कर देंगे। इसको हिला लेंगे और कढ़ाई का ढक्कन जो है वो बंद कर देंगे। इसको ये देखें, हमारी सॉस रेडी है बिल्कुल। अब हम इसके अंदर पानी में थोड़ा सा 1/2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करके अच्छी तरह मिक्स करके वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। कॉर्नफ्लोर ऐड करने के बाद हम अपनी ग्रेवी में चिकन और वेजिटेबल्स भी ऐड कर लेंगे और इस तरह से हमारा चिकन शैशलिक जो है वो रेडी हो गया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में चिकन और वेजिटेबल्स में हमारे पास शिमला मिर्च थी, टमाटर और प्याज जो हमने क्यूब्स में काट के पहले फ्राई कर लिए थे। अब ये ग्रेवी काफ़ी थिक हो गई है, तो अब हमारा सालन जो है वो रेडी हो गया। अब हम अपना चिकन शैशलिक डिश आउट कर लेते हैं। जी देखें, चिकन शैशलिक हमारा बिल्कुल रेडी है माशाल्लाह से। आप इसको रोटी के साथ, नूडल्स के साथ या प्लेन राइस के साथ खा सकते हैं मज़े से। अगर आपको मेरी डिश पसंद आई हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकॉन को प्रेस करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारी लेटेस्ट अपडेट्स और सारी रेसिपीज़ मिलती रहें। मेरी डिश को लाइक करें और अगर आपको पसंद आई है तो इसे शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसको बना सकें। अपना बहुत बहुत ख्याल रखें, घर में रहें, महफूज रहें। स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज़।